सपने हमेशा बड़े देखो, छोटा सोचने की ज़रूरत नहीं है। बड़े सपने होंगे, बड़ी मेहनत होगी और बड़े टारगेट अचीव होंगे। और दूसरा, जो सपना देखो उसके लिए मेहनत जम के करो। हमेशा मेहनत का रिज़ल्ट अच्छा आता है जब आप जिस चीज़ के लिए पूरी कोशिश करते हैं, मन से करते हैं, वो ज़रूर अचीव होती है। और तीसरी, अपने आप में विश्वास रखिए। अपने आप में विश्वास रखिए। यस, यू कैन डू इट। हर इम्पॉसिबल में पॉसिबल छिपा होता है। और मेहनत इतनी खामोशी से करिए कि सफलता शोर मचा दे।